नमस्ते फ्रेंड्स, आज जो हम मंत्र उच्चारण करेंगे ये है निर्वाण षटकम, जो कि आदि शंकराचार्य के द्वारा रचित निर्वाण षटकम है, जिसकी रचना का जो अर्थ है, निर्वाण षटकम का जो मूल भाव वैराग्य है। इस मंत्र को ब्रह्मचार्य मार्ग का समानार्थी माना जाता है। इसकी ध्वनि हमारे अंतरम की गहराइयों में हलचल पैदा कर देती है। निर्वाण षटकम का जो अर्थ है निराकार। निर्वाण षटकम इस बारे में है कि आप ये या वह नहीं बनना चाहते। यदि आप ये या वह नहीं बनना चाहते तो आप क्या बनना चाहते हैं? आपका मन ये नहीं समझ सकता, क्योंकि आपका मन हमेशा कुछ ना कुछ बनना चाहता है। अगर मैं कहूँ मैं ये नहीं बनना चाहता, मैं वह नहीं बनना चाहता, तो आप सोचेंगे अरे कोई महान चीज़ की बात कर रहे हैं। महान नहीं, अरे तो क्या, रिक्तता, रिक्तता भी नहीं, शून्यता, शून्यता भी नहीं। माना जाता है कि इस निर्वाण षटकम की श्री आदि शंकराचार्य के द्वारा की गई थी। ये निर्वाण षटकम सबसे शक्तिशाली मंत्रों में से है, जिसका केवल जाप करने मात्र से मनुष्य को मोक्ष एवं आंतरिक शांति की प्राप्ति होती है। ये निर्वाण षटकम पाठ करने वाले व्यक्ति को संसार के आकर्षण को त्यागने के लिए प्रोत्साहित करता है। इस निर्वाण षटकम का पाठ भगवान शिव को स्मरण करके किया जाता है, अर्थात ये मंत्र भगवान शिव को समर्पित है। प्रतिदिन इस मंत्र का जाप करने से मनुष्य के आसपास एक सकारात्मक ऊर्जा उत्पन्न होती है। तो चलिए निर्वाण षटकम के मंत्रों का उच्चारण करते हैं। मनोबुद्धायम अहंका चितानि नाहं नाच श्रोतुं जिभे नाच घ्राण नेत्रे नाच व्योम भूमृं तेजो न वायु चिदानंद रूपम शिवोहम शिवोहम। अर्थ, मैं ना तो मन हूँ, ना बुद्धि हूँ, ना अहंकार हूँ, ना ही चित हूँ। मैं ना तो कान हूँ, ना जीभ हूँ, ना नासिका हूँ, ना ही नेत्र हूँ। मैं ना तो आकाश हूँ, ना धरती हूँ, ना अग्नि हूँ और ना ही वायु हूँ। मैं तो शुद्ध चेतना हूँ, अनादि हूँ, अनंत शिव हूँ। नाच प्राणम संज्ञो नावे पंचवायु नाव सप्त धातृन्व पंचकोश ना वाक्य पाणी पादो न चोपस्थपायु चिदानंद रूपम शिवोहम शिवोहम। अर्थ, मैं ना तो प्राण हूँ, ना ही पंच वायु हूँ। मैं ना सात धातु हूँ और ना ही पंच कोश हूँ। मैं ना वाणी हूँ, ना पैर हूँ, ना हाथ हूँ और ना ही उत्सर्जन की इंद्रियाँ हूँ। मैं तो शुद्ध चेतना हूँ, अनादि अनंत शिव हूँ। ना मैं द्वेष रागो न मैं लोभ मोह मदो नेव मैंने मतस्य भावम न धर्म न चार्थो न कामो न मोक्ष चिदानंद रूपम शिवोहम शिवोहम। अर्थ, ना मुझ में घृणा है, ना ही लगाव है, ना मुझे लोभ है और ना ही मोह, ना मुझे अभिमान है और ना ही ईर्ष्या। मैं धर्म धन काम एवं मोक्ष से परे हूँ। मैं तो शुद्ध चेतना अनादि अनंत शिव हूँ। ना पुण्यम ना पापम ना सौख्यम ना दुःखम ना मंत्रो ना तीर्थम ना वेदारण्य यज्ञ अहम भोजनम नेव भोजन्य न वक्तो चिदानंद रूपम शिवोहम शिवोहम। अर्थ, मैं पुण्य पाप सुख और से भिन्न हूँ। मैं ना मंत्र हूँ, ना ही तीर्थ हूँ,
ना ज्ञान हूँ और ना ही यज्ञ हूँ। मैं ना तो भोगने की वस्तु हूँ, ना ही भोग का अनुभव हूँ और ना ही भोगता हूँ। मैं तो शुद्ध चेतना हूँ, अनादि अनंत शिव हूँ। ना मैं मृत्यु शंका, न मैं जाति भेदम, पिता नेब मैं नेब माता, न जन्म न मैं बंधुम न मित्रम, न गुरु नेव शिष्यम, चिदानंद रूपम शिवोहम शिवोहम। अर्थ, मुझे ना तो मृत्यु का भय है, ना ही किसी जाति से भेदभाव है। मेरा ना तो कोई पिता है और ना ही माता, ना ही मैं कभी जन्मा। मेरा ना तो कोई भाई है, ना मित्र, ना शिष्य और ना ही गुरु। मैं तो शुद्ध चेतना हूँ, अनादि अनंत शिव हूँ। अहम निर्विकल्पो निराकार रूपो विभुत्वाच सर्वतत् सर्वोन्द्रियाण न चंसगत ने मुक्तिन्मे चिदानंद रूपम शिवोहम शिवोहम। अर्थ, मैं निर्विकल्प हूँ, मैं निराकार हूँ, मैं चैतन्य के रूप में प्रत्येक स्थान पर व्याप्त हूँ, सभी इंद्रियों में से हूँ। मुझे ना किसी चीज में अशक्ति है और ना ही उससे मुक्ति है। मैं तो शुद्ध चेतना हूँ, अनादि अनंत शिव हूँ। शिवोहम शिवोहम। मनोबुद्धयहम अहंकार चितानि, नाहम नाच श्रोत जीव नाच घ्राण नेत्रे नच व्योम भूमृन् तेजो न वायु चिदानंद रूपम शिवोहम शिवोहम। मैं ना तो मन हूँ, ना बुद्धि हूँ, ना अहंकार हूँ, ना ही चित हूँ। मैं ना तो कान हूँ, ना जीभ हूँ, ना नासिका हूँ, ना ही नेत्र हूँ। मैं ना तो आकाश हूँ, ना धरती हूँ, ना अग्नि हूँ और ना ही वायु हूँ। मैं तो शुद्ध चेतना हूँ, अनादि अनंत शिव हूँ। नाच प्राणम संज्ञो न वे पंचवायु, ना वा शब्द धातु न पंचकोश, न वाक्य पाणिपादो न चपस्थ वायु चिदानंद रूपम शिवोहम शिवोहम। अर्थ, मैं ना तो प्राण हूँ और ना ही पंच वायु हूँ। मैं ना सात धातु हूँ और ना ही पंचकोश हूँ। मैं ना वाणी हूँ, ना पैर हूँ, ना हाथ हूँ और ना ही उत्सर्जन की इंद्रियां हूँ। मैं तो शुद्ध चेतना हूँ, अनादि अनंत शिव हूँ। ना मैं द्वेष रागो न मैं लोभ मोह मदो नेब मैं नेब मतस्व भावम न धर्मो न चार्थो न काम न मोक्ष चिदानंद रूपम शिवोहम शिवोहम। अर्थ, ना मुझ में घृणा है, ना ही लगाव है, ना मुझे लोभ है और ना ही मोह, ना मुझे अभिमान है और ना ही ईर्ष्या। मैं धर्म धन काम एवं मोक्ष से परे हूँ। मैं तो शुद्ध चेतना हूँ, अनादि अनंत शिव हूँ। ना पुण्यम ना पापम ना सौख्यम ना दुःखम, ना मंत्रो ना तीर्थम ना वेदम ना यज्ञ अहम भोजनम नेबम भोज्यम न वक्तो चिदानंद रूपम शिवोहम शिवोहम। अर्थ, मैं पुण्य पाप सुख और से भिन्न हूँ। मैं ना मंत्र हूँ, ना ही तीर्थ हूँ, ना ज्ञान हूँ और ना ही यज्ञ हूँ। ना मैं भोगने की वस्तु हूँ और ना ही भोग की अनुभव हूँ। मैं ना ही भोगता हूँ और ना तो शुद्ध चेतना हूँ, अनादि अनंत शिव हूँ। ना मैं मृत्यु शंका, न मैं जाति भेद, पिता नेब स्मे नेब माता, न जन्म न बंधुम न मित्रम, न गुरु नेव शिष्यम चिदानंद रूपम शिवोहम शिवोहम। मुझे ना तो मृत्यु का भय है, ना ही किसी जाति से भेदभाव है। मेरा ना तो कोई पिता है और ना ही माता, ना ही मैं कभी जन्मा। मेरा ना तो कोई भाई है, ना मित्र,
ना शिष्य और ना ही गुरु, मैं तो शुद्ध चेतना हूँ, अनादि अनंत शिव हूँ। अहम निर्विकल्पो निराकार रूपो विभुत्वा च सर्वत सर्वो वो निंद्रियाण्यम न चासंगत ने मुक्त्रन भेयमेयम चिदानंद रूपम शिवोहम शिवोहम। मैं निर्विकल्प हूँ, मैं निराकार हूँ, मैं चैतन्य के रूप में प्रत्येक स्थान पर व्याप्त हूँ, सभी इंद्रियों में से मैं हूँ। मुझे ना किसी चीज़ से अशक्ति है और ना ही मैं उससे मुक्त हूँ, मैं तो शुद्ध चेतना हूँ, अनादि अनंत शिव हूँ। मनोबुद्धय अहंकार चितानि नाहं ना च श्रोत जिभे ना च घ्राणम नेत्रे ना च व्ययम् भूमृन् तेजो न वायु चिदानंद रूपम शिवोहम शिवोहम। अर्थ, मैं ना तो मन हूँ, ना बुद्धि हूँ, ना अहंकार हूँ, ना ही चित हूँ। मैं ना तो कान हूँ, ना जीभ हूँ, ना नासिका हूँ, ना ही नेत्र हूँ। मैं ना तो आकाश हूँ, ना धरती हूँ, ना अग्नि हूँ और ना ही वायु हूँ। मैं तो शुद्ध चेतना हूँ, अनादि अनंत शिव हूँ। ना च प्राण संज्ञो ना वे पंच वायु ना व शब्द धातृन न व पंच कोश ना पाक्य वाणी पदो ना चपस्थम वायु चिदानंद रूपम शिवोहम शिवोहम। अर्थ, मैं ना तो प्राण हूँ और ना ही पंच वायु हूँ। मैं ना सत धातु हूँ और ना ही पंच कोश हूँ। ना मैं वाणी हूँ, ना पैर हूँ, ना हाथ हूँ, ना ही उत्सर्जन की इंद्रियाँ हूँ। मैं तो शुद्ध चेतना हूँ, अनादि अनंत शिव हूँ। ना मैं द्वेष रागो न मैं लोभ मोह मोदो नेव मेने व मतसर भाव न धर्मो न चार्थो न कामो न मोक्ष चिदानंद रूपम शिवोहम शिवोहम। अर्थ, ना मुझ में घृणा है, ना ही लगाव है, ना मुझे लोभ है और ना ही मोह, ना मुझे अभिमान है और ना ही ईर्ष्या। मैं धर्म धन काम एवं मोक्ष से परे हूँ। मैं तो शुद्ध चेतना हूँ, अनादि अनंत शिव हूँ। न पुण्यम न पापम न सौख्यम न दुःखम न मंत्रो न तीर्थ न वेदार न यज्ञम न अहम भोजनम न नेवम भोज्य न भोक्तो चिदानंद रूपम शिवोहम शिवोहम। मैं पुण्य पाप सुख और से भिन्न हूँ। मैं ना मंत्र हूँ, ना तीर्थ हूँ, ना ज्ञान हूँ और ना ही यज्ञ हूँ। ना मैं भोगने की वस्तु हूँ, ना ही भोग का अनुभव हूँ। मैं ना ही भोगता हूँ। मैं तो शुद्ध चेतना अनादि अनंत शिव हूँ। ना मैं मृत्यु शंका न मैं जाति भेद पिता नेव नेव माता न जन्म न बंद्रुम न मित्रम गुरु ने वशिष्य चिदानंद रूपम शिवोहम शिवोहम। मुझे ना तो मृत्यु का भय है, ना ही किसी जाति से भेदभाव है। मेरा ना तो कोई पिता है और ना ही माता, ना ही मैं कभी जन्मा। मेरा ना ही तो कोई भाई है, ना मित्र, ना शिष्य और ना ही गुरु। मैं तो शुद्ध चेतना हूँ, अनादि अनंत शिव हूँ। अहम निर्विकल्पो निराकार रूपो विभुत्वाच सर्वत्र सर्वेन्द्रियाण्यम न चासंगत नेव मुक्त्रन नमेय चिदानंद रूपम शिवोहम शिवोहम। अर्थ, मैं निर्विकल्प हूँ, मैं निराकार हूँ, मैं चैतन्य के रूप में प्रत्येक स्थान पर व्याप्त हूँ, सभी इंद्रियों में हूँ। मुझे ना किसी चीज में अशक्ति है और ना ही उससे मुक्त हूँ। मैं तो शुद्ध चेतना हूँ, अनादि अनंत शिव हूँ। मनोबुद्धयहम अहंकार चितानि नाहम ना च श्रोता जिह ना च घ्राणम नेत्रे ना च
व्योम भूम्रिन् तेजो न वायुम चिदानंद रूपम शिवोहम शिवोहम। मैं ना तो मन हूँ, ना बुद्धि हूँ, ना अहंकार हूँ, ना ही चित हूँ। मैं ना तो कान हूँ, ना जीव हूँ, ना नासिका हूँ, ना ही नेत्र हूँ। मैं ना तो आकाश हूँ, ना धरती हूँ, ना अग्रिम हूँ और ना ही वायु हूँ। मैं तो शुद्ध चेतना हूँ, अनादि हूँ, अनंत शिव हूँ। ना च प्राणम संज्ञो न विपंच वायु नाव सप्त धातृन व पंच कोश ना वाक्य पाणी पादो न चौपोस्थ पायु चिदानंद रूपम शिवोहम शिवोहम। अर्थ, मैं ना तो प्राण हूँ, ना ही पंच वायु हूँ। मैं ना सात धातु हूँ और ना ही पंच कोश हूँ। मैं ना वाणी हूँ, ना पैर हूँ, ना हाथ हूँ, ना ही उत्सर्जन की इंद्रियों हूँ। मैं तो शुद्ध चेतना हूँ, अनादि अनंत शिव हूँ। ना मैं द्वेष रागो न मैं लोभ मोह मदो नेव मेनेव मतस्य भाव न धर्म न चार्थो न कामो न मोक्ष चिदानंद रूपम शिवोहम शिवोहम। ना मुझ में घृणा है, ना ही लगाव है, ना मुझे लोभ है और ना ही मोह, ना मुझे अभिमान है और ना ही ईर्ष्या। मैं धर्म धन काम एवं मोक्ष से परे हूँ। मैं तो शुद्ध चेतना हूँ, अनादि अनंत शिव हूँ। न पुण्यम न पापम न सौख्यम न दुःखम न मंत्रो न तीर्थम न वेदम न यज्ञम अहम भोजनम नैव भोज्यम न भोक्ता चिदानंद रूपम शिवोहम शिवोहम। अर्थ, मैं पुण्य पाप सुख और से भिन्न हूँ। मैं ना मंत्र हूँ, ना ही तीर्थ हूँ, ना ज्ञान हूँ और ना ही यज्ञ हूँ। ना मैं तो भोगने की वस्तु हूँ और ना ही भोग का अनुभव हूँ और ना ही भोगता हूँ। मैं तो शुद्ध चेतना हूँ, अनादि अनंत शिव हूँ। ना मैं मृत्यु शंका न मैं जाति भेद पिता नेव मैं नेव माता न जन्म न बंधुम न मित्रम गुरु नेव शिष्य चिदानंद रूपम शिवोहम शिवोहम। अर्थ, मुझे ना तो मृत्यु का भय है, ना ही किसी जाति से भेदभाव है। मेरा ना तो कोई पिता है और ना ही माता, ना ही मैं कभी जन्मा, ना ही तो मेरा कोई भाई है, ना मित्र, ना शिष्य और ना ही गुरु। मैं तो शुद्ध चेतना हूँ, अनादि अनंत शिव हूँ। अहम निर्विकल्पो निराकार रूपो विभुत्वच सर्वत्र सर्वोन्द्रनियानम न चास संगत ने मुक्त्रम भेय चिदानंद रूपम शिवोहम शिवोहम। मैं निर्विकल्प हूँ, निराकार हूँ। मैं चैतन्य के रूप में प्रत्येक स्थान में व्याप्त हूँ, सभी इंद्रियों में हूँ। मुझे ना किसी चीज में अशक्ति है और ना ही मैं उससे मुक्त हूँ। मैं तो शुद्ध चेतना हूँ, अनादि अनंत शिव हूँ। मनोबुद्ध्यहम अहंकार चितानि नाहम नाच श्रोतजीव नाच घ्राणम नेत्र नाच व्योयम भूम्रिन् तेजो न वायु चिदानंद रूपम शिवोहम शिवोहम। अर्थ, मैं ना तो मन हूँ, ना बुद्धि हूँ, ना अहंकार हूँ, ना ही चित हूँ। मैं ना तो कान हूँ, ना जीव हूँ, ना नासिका हूँ, ना ही नेत्र हूँ। मैं ना तो आकाश हूँ, ना धरती हूँ, ना अग्नि हूँ और ना ही वायु हूँ। मैं तो शुद्ध चेतना हूँ, अनादि अनंत शिव हूँ। ना च प्राण संज्ञो न विपंच वायु ना व शाप्त धातृन व पंच कोश न वाक्य पाणी पादो न चौपस्थ पायु चिदानंद रूपम शिवोहम शिवोहम। अर्थ, मैं ना तो प्राण हूँ और ना ही पंच वायु हूँ। मैं ना सात धातु हूँ और ना ही पंच कोश हूँ। मैं ना वाणी हूँ, ना पैर हूँ, ना हाथ हूँ और ना ही उत्सर्जन की इंद्रियां हूँ। मैं तो शुद्ध चेतना हूँ, अनादि अनंत शिव हूँ। ना मैं द्वेष रागो न मैं लोभ मोह मदो नेव मेनेव मतस्य
भाव न धर्मो न चार्थो न कामो न मोक्ष चिदानंद रूपम शिवोहम शिवोहम। अर्थ, ना मुझ में घृणा है ना ही लगाव है, ना मुझे लोभ है और ना ही मोह, ना मुझे अभिमान है ना ही ईर्ष्या। मैं धर्म धन काम एवं मोक्ष से परे हूँ। मैं तो शुद्ध चेतना हूँ, अनादि अनंत शिव हूँ। न पुण्यम न पापम न सौख्यम न दुःखम न मंत्रो न तीर्थम न वेदम न यज्ञ अहम भोजने भोजन न भोक्ता चिदानंद रूपम शिवोहम शिवोहम। अर्थ, मैं पुण्य पाप सुख और से भिन्न हूँ। मैं न मंत्र हूँ ना ही तीर्थ हूँ, न ज्ञान हूँ ना ही यज्ञ हूँ। मैं न भोक्ता की वस्तु हूँ, ना ही भोग का अनुभव हूँ और ना ही भोक्ता हूँ। मैं तो शुद्ध चेतना हूँ, अनादि अनंत शिव हूँ। ना मैं मृत्यु शंका न मैं जाति भेद पिता नेव मनेव माता न जन्म न बंधुन न मित्रम गुरु नेव शिष्य चिदानंद रूपम शिवोहम शिवोहम। मुझे ना तो मृत्यु का भय है ना ही किसी जाति से भेदभाव है। मेरा ना तो कोई पिता है ना ही माता, ना ही मैं कभी जन्मा। मेरा ना तो कोई भाई है ना मित्र है ना शिष्य और ना ही गुरु। मैं तो शुद्ध चेतना हूँ, अनादि अनंत शिव हूँ। अहम निर्विकल्पो निराकार रूप विभुत्वाच सर्वत्र सर्वेन्द्रियाणम न चासंगत नेव मुक्तृन्मेय चिदानंद रूपम शिवोहम शिवोहम। अर्थ, मैं निर्विकल्प हूँ, निराकार हूँ। मैं चैतन्य के रूप में प्रत्येक स्थान में व्याप्त हूँ। सभी इंद्रियों में मैं हूँ। मुझे ना किसी चीज़ में अशक्ति है और ना ही उसमें मुक्ति है। मैं तो शुद्ध चेतना हूँ, अनादि अनंत शिव हूँ। मनोभूद्वयम् अहंकार चितानि नाहम न च श्रोतुन्जिभे न च घ्राणम नेत्रे न च व्ययम् भूमृन् तेजो न वायु चिदानंद रूपम शिवोहम शिवोहम। अर्थ, मैं ना तो मन हूँ, ना बुद्धि हूँ, ना अहंकार हूँ, ना ही चित्त हूँ। मैं ना तो कान हूँ, ना जीव हूँ, ना नासिका हूँ, ना ही नेत्र हूँ। मैं ना तो आकाश हूँ, ना धरती हूँ, ना अग्नि हूँ और ना ही वायु हूँ। मैं तो शुद्ध चेतना हूँ, अनादि अनंत शिव हूँ। ना च प्राणम संज्ञो न पे पंचवायु नाव शब्द धातृन् व पंच कोश न वाक्य पाणिपादो न चोपस्थ वायु चिदानंद रूपम शिवोहम शिवोहम। अर्थ, मैं ना तो प्राण हूँ और ना ही पंच वायु हूँ। मैं ना सात धातु हूँ और ना ही पंच कोश हूँ। मैं ना वाणी हूँ, ना पैर हूँ, ना हाथ हूँ और ना ही उत्सर्जन की इंद्रियाँ हूँ। मैं तो शुद्ध चेतना हूँ, अनादि अनंत शिव हूँ। मैं ना द्वेषो रागो न मैं लोभो मोह मदो नेव मेनेव मतसर्य भाव न धर्मो न चार्थो न कामो न मोक्ष चिदानंद रूपम शिवोहम शिवोहम। अर्थ, ना मुझ में घृणा है ना ही लगाव है, ना मुझे लोभ है और ना ही मोह, ना मुझे अभिमान है ना ही ईर्ष्या। मैं धर्म धन काम एवं मोक्ष से परे हूँ। मैं तो शुद्ध चेतना हूँ, अनादि अनंत शिव हूँ। ना पुण्यम न पापम न सौख्यम न दुःखम न मंत्रो न तीर्थ न वेद न यज्ञ अहम भोजनम नेव भोजन न भोक्ता चिदानंद रूपम शिवोहम शिवोहम। अर्थ, मैं पुण्य पाप सुख से भी भिन्न हूँ। मैं न मंत्र हूँ, न तीर्थ हूँ, न ज्ञान हूँ और ना ही यज्ञ हूँ। मैं ना भोगने की वस्तु हूँ, ना ही भोग का अनुभव हूँ और ना ही भोगता हूँ। मैं तो शुद्ध चेतना हूँ, अनादि अनंत शिव हूँ। मैं ना मृत्यु शंका न मैं जाति भेद पिता नेव मनेव माता न जन्म न बंधुम न मित्रम गुरु नेव शिष्य चिदानंद रूपम शिवोहम शिवोहम।
अर्थ, मुझे ना तो मृत्यु का भय है, ना ही किसी जाति से भेदभाव है। मेरा ना तो कोई पिता है, ना ही माता, ना ही मैं कभी जन्मा। मेरा ना ही तो कोई भाई है, ना मित्र, ना शिष्य और ना ही गुरु। मैं तो शुद्ध चेतना हूँ, अनादि अनंत शिव हूँ। अहम निर्विकल्पो निराकार रूपो विभुत्वाच सर्वत्र सर्वेन्द्रियाणं न चासुसंगत नेव मुक्तृन्मेय चिदानंद रूपम शिवोहम शिवोहम। अर्थ, मैं निर्विकल्प हूँ, निराकार हूँ। मैं चैतन्य के रूप में प्रत्येक स्थान पर व्याप्त हूँ। सभी इंद्रियों में से मैं हूँ। मुझे ना किसी चीज में अशक्ति है और ना ही उससे मुक्त हूँ। मैं तो शुद्ध चेतना हूँ, अनादि अनंत शिव हूँ। ओम शांति। तो अभी हमने मंत्र का उच्चारण किया, ये 5 बार हमने मंत्र उच्चारण किया। अगर हम हर रोज निर्वाण षटकम अगर हम बोलते हैं तो हमें बहुत ज़्यादा सकारात्मकता ऊर्जा मिलेगी, जो कि आदि शंकराचार्य के द्वारा रचित निर्वाण षटकम बहुत ही मीन्स मन को शांति पहुंचाता है, मंत्र मुक्त करता है और बहुत ही शांति पहुंचाता है। निर्वाण षटकम का जो मूल भाव है वैराग्य, इस मंत्र को ब्रह्मचर्य मार्ग का समानार्थी माना जाता है। जब हम मंत्रों का उच्चारण करते हैं तो हमारे मन में ध्वनि हमारे अंतरम की गहराइयों में हलचल पैदा करती है और इसको करने से काफ़ी अच्छा भी लगता है। निर्वाण का अर्थ है निराकार। अगर हम हर रोज निर्वाण षटकम का पाठ करते हैं तो ये जो पाठ है वो भगवान शिव को स्मरण करके किया जाता है। उनका स्वरूप अपने मन में रखकर अगर हम ध्यान करें तो बहुत ही अच्छा इसमें अनुभव होता है, एक सकारात्मक ऊर्जा उत्पन्न होती है और काफ़ी शांति का अनुभव भी मिलता है। तो हर रोज़ निर्वाण षटकम करें और इसके लाभ उठाएं, और इसको सुनने से और भी ज़्यादा अच्छा लगता है। अगर मंत्र उच्चारण मीन्स अगर आप कर रहे हैं, अगर मंत्र उच्चारण अच्छे से नहीं हो रहा तो मैंने हिंदी में भी इसका अर्थ बताया हुआ है, तो हिंदी में भी अर्थ समझें और इसको अपने जीवन में उतारें, इससे ज़्यादा से ज़्यादा जो है लाभ मिलेंगे। आई होप आज का जो मैंने वीडियो बनाया है निर्वाण षटकम के ऊपर, मैं हर रोज़ सुनती थी पर मैंने इसका वीडियो नहीं बनाया था, तो मेरा यही कोशिश था कि मैं ये वीडियो ज़रूर बनाऊं और मैंने कोशिश किया है। आई होप आपको अच्छा लगा होगा, और वीडियो कैसा लगा है प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताएं, लाइक एंड शेयर ज़रूर करें, और अगर आप मेरे चैनल में फर्स्ट टाइम विज़िट किए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और निर्वाण षटकम ज़रूर करें। हरिओम, थैंक यू, हैव अ नाइस डे।